नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल हेल्थ ओके। आज हम आपको बताने वाले हैं किस तरह से हिचकी को कंट्रोल किया जाए। हिचकी जब कभी शुरू होती है और जब बंद नहीं होती तो कई बार बहुत सारी परेशानी आ जाती है। हम उसको बंद करने के लिए तमाम उपाय करते हैं, लेकिन जब तक हिचकी बंद नहीं होती तब तक हम कोई दूसरा काम नहीं कर सकते हैं। मित्रों, हिचकी रोकने के लिए, हिचकी को बंद करने के लिए एक बहुत ही अद्भुत नुस्खा हम आपको आज बताने जा रहे हैं। उसके लिए आपको एक्यूप्रेशर पद्धति का एक ऐसा पॉइंट जिसको याद करके आप अपने हिचकी को और आपके आसपास जिस व्यक्ति को भी इस प्रकार की समस्या अचानक आती है तो उससे आप उसको मुक्ति दिला सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ ये करना है कि अपने बाएं हाथ के ये अंगूठे और पास वाले पॉइंट को, इसको अपने दाएं हाथ के अंगूठे और पास वाली उंगली से इस तरह से पकड़कर कम से कम आपको 20 से 30 सेकंड तक खूब अच्छी तरह से दबाकर रखना है। और जैसे ही इस पॉइंट को आप 30 सेकंड दबाकर रखेंगे, उसके बाद फिर थोड़ा सा लूज छोड़ेंगे और फिर इस पॉइंट को 30 सेकंड दबाकर रखना है। ये प्रयोग आपको कम से कम 5 बार दोहराना है और इस प्रयोग को 5 बार दोहराने के बाद आप इस पॉइंट को 1 मिनट के लिए इसी तरह से पकड़ कर रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपको आई हुई हिचकी उसी समय बंद हो जाएगी। मित्रों, हिचकी दूर करने के लिए इधर उधर भागने की बजाय सबसे पहले 5 मिनट आप इस पॉइंट को प्रेस करने की जो टेक्निक मैंने आपको आज बताई है, इसका प्रयोग करेंगे तो आपको लाभ जरूर होगा। धन्यवाद। मैं डॉक्टर विकास सक्सेना समय समय पर आपके लिए एक स्वास्थ्य संबंधी टिप्स लेकर आए दिन हाजिर होता हूं। आप सभी लोग हमारा YouTube चैनल देख रहे हैं, उसके लिए एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद।